दोस्तों, क्या आप जानते हो ये सच? हर इंडियन ट्रेन हॉर्न का अपना सीक्रेट कोड होता है। एक छोटा हॉर्न मतलब ट्रेन अब स्टेशन से चलने के लिए रेडी है। चलो। अगर दो छोटे हॉर्न बजें, ये सिग्नल है कि ड्राइवर ट्रैक चेंज करने की परमिशन मांग रहा है। कंटिन्यूस लंबा हॉर्न मतलब खतरा, ट्रैक पर रुक जाओ या कोई इमरजेंसी है, बहुत ज़रूरी है। ट्रेन हॉर्न सिर्फ शोर नहीं, पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम है। ऐसा ही ज्ञान चाहिए? सब्सक्राइब कर दो।